भाई दोस्त आइडिया दोस्त देखो आपकी जल्दी से जरूरत। अरे अरे भैया इसका पास हो गया जो चूहे तो अपना पास हो गया। ये दिखा दो देखिए अभी नहीं जाएगा क्या अभी चल ना बे तो वैसे उसको देना इसको। अरे तो ना नहीं पी रहे। अरे वाह ऐसे डर के भाग गया ये। पकड़ो इसको दोस्त पकड़ना थोड़ा मैं इसको पिलाता हूँ ना देख अकेले पी जाएगा। ओए दूध आपका है इतना है।